नमस्कार दोस्तों, गैजेट्स डॉट शिक्षा वेबसाइट के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। मेरा नाम है अमर। दोस्तों, इस प्रेजेंटेशन में मैं यहाँ डिस्कस करूँगा बेस्ट बेबी क्लॉथ्स वॉशर अंडर 5000 रुपीज़। दोस्तों, आगे मैं आपको बताऊँगा छोटे बच्चे का कपड़ा धोने के लिए 4000 रुपये में हिल्टन ब्रांड का एक बढ़िया मिनी वॉशिंग मशीन जिसकी क्षमता है 3 किलो। दोस्तों, इस बढ़िया मिनी वॉशिंग मशीन विथ ड्रायर की अभी की कीमत है भारतीय बाजार में 4100 रुपीज़, 4100 रुपये, यानी कि 5000 रुपये से कम। दोस्तों, बच्चे बहुत नाजुक होते हैं, खास करके ऐसे बच्चे जिसका उम्र 1 साल से कम है। उसका देखभाल बड़ी सावधानी से करनी चाहिए। दोस्तों, डॉक्टर के अनुसार छोटे बच्चे का कपड़ा बड़े लोगों के कपड़े के साथ नहीं धोया जाना चाहिए। बड़े लोगों के कपड़े में बहुत सारे जर्म्स, बैक्टीरिया, वायरस होते हैं। अगर उसके साथ एक छोटे बच्चे का कपड़ा धोया जाए तो वो भी इन्फेक्टेड हो सकता है और जो बच्चे में एक मेजर इलनेस का कारण बन सकता है। छोटे बच्चे के शरीर में बीमारियों से लड़ने की जो प्रतिरोधी क्षमता होती है वो बहुत ही कम होता है, निम्न स्तर का होता है, और इसीलिए यह मिनी वॉशिंग मशीन काफ़ी उपयोगी है। अगर आपके घर में एक छोटा बच्चा है या आप एक बेबी एक्सपेक्ट कर रहे हैं आने वाले हफ्तों में, महीनों में, एक मिनी वॉशिंग आपके घर में जरूर चाहिए। दोस्तों, इस मिनी वॉशिंग को खरीदने का दूसरा कारण यह है कि छोटे बच्चे के कपड़े दिन में कई बार बदले जाते हैं, फिर उसे धोया जाता है। अब वो कपड़े इतना नहीं होता है कि आप उसे बड़ी वॉशिंग मशीन में धो सकें, इसीलिए आपको एक छोटा वॉशिंग मशीन तो जरूर चाहिए। तो दोस्तों, अगर आपके घर में एक बेबी है या आप एक बेबी एक्सपेक्ट कर रहे हैं हफ्ते 10 दिन में या महीने भर में, तो यह मिनी वॉशिंग मशीन विथ स्पिन ड्रायर एक जरूरी चीज है। इसे खरीदना न भूलें, यह बहुत मदद करेगा और इससे आपके बेबी भी सुरक्षित रहेंगे। तो इस मिनी वॉशिंग को क्यों खरीदना चाहिए, यह क्यों जरूरी है, इसको जानने के बाद अब आइए जानते हैं इसके खास फीचर्स, इसके टेक्निकल फीचर्स। तो दोस्तों, इस बढ़िया मिनी वॉशिंग के बारे में विस्तार से जानने के लिए आइए गैजेट्स डॉट शिक्षा पर। इस आर्टिकल का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आपको। वहां पर आपको इस हिल्टन ब्रांड के बढ़िया मिनी वॉशिंग मशीन विथ स्पिन ड्रायर का पूरा रिव्यू, स्पेसिफिकेशन, कीमत, वारंटी, प्रोज, कॉन्स, साथ ही खरीदने का लिंक, पूरी जानकारी मिल जाएगी। तो दोस्तों, आइए जानते हैं हिल्टन मिनी वॉशिंग मशीन विथ स्पिन ड्रायर जो उपलब्ध है 5000 रुपये से कम कीमत में के खास फीचर्स। तो यह सेमी ऑटोमेटिक टॉप लोडिंग वॉशिंग मशीन है। इसकी वॉश कैपेसिटी है 3 kg और इसके स्पिन ड्रायर फंक्शन की कैपेसिटी है 1 kg। तो आप इसमें एक बार में 3 kg कपड़ा वॉश कर सकते हैं। इस बढ़िया मिनी वॉशिंग मशीन को बनाने में इस्तेमाल किया गया है बेस्ट क्वालिटी पॉलीकार्बोनेट का। इसका पावर कंजम्पशन है 190 वाट और हिल्टन ब्रांड इस मिनी वॉशिंग मशीन पर देती है 12 महीने की वारंटी। तो दोस्तों, इस जरूरी मिनी वॉशिंग मशीन के खास टेक्निकल फीचर्स देखने के बाद अब आइए देखते हैं इसके प्रोज एंड कॉन्स। दोस्तों, मिनी वॉशिंग के लिए बहुत सारे ऑप्शंस अवेलेबल नहीं है भारतीय बाजार में, और जो कुछ भी अवेलेबल है उनमें बेस्ट है यह हिल्टन ब्रांड का मिनी वॉशिंग मशीन, क्योंकि इसमें दिया गया है ड्रायर फंक्शन। छोटे छोटे शहरों में अक्सर बिजली कट जाते हैं, लेकिन अगर आपके घर में इन्वर्टर फैसिलिटी है तो यह मिनी वॉशिंग मशीन काम करेगा। हिल्टन ब्रांड के अनुसार यह मिनी वॉशिंग मशीन इन्वर्टर फ्रेंडली है। इन्वर्टर पावर सप्लाई पे यह चल सकता है।
जैसे मैंने आपको बताया कि इसका पावर कंजम्पशन है सिर्फ 190 वाट, तो यह पावर एफिशिएंट है। तो आयरन बॉक्स से भी कम पावर कंज्यूम करेगा यह मिनी वॉशिंग मशीन। तो छोटे बच्चे के कपड़े बहुत बार धोए जाते हैं दिन में, तो अगर आप कोई और वॉशिंग मशीन इस्तेमाल करते हैं तो आपको एक लंबा चौड़ा बिल आएगा महीना के अंत में। लेकिन अगर आप यह मिनी वॉशिंग मशीन इस्तेमाल करते हैं तो आपके घर में जो मंथली बिल आते हैं उसमें कोई बड़ा उतार चढ़ाव नहीं होगा। दोस्तों, इस मिनी वॉशिंग मशीन को इस्तेमाल करना बहुत आसान है। इसमें इजी टू यूज कंट्रोल ऑप्शंस दिए गए हैं। यह लाइट वेट है, पोर्टेबल है, कॉम्पैक्ट है। इस्तेमाल कीजिए और इसको साफ करके एक जगह पे रख दीजिए, फिर इस्तेमाल कीजिए और फिर एक जगह पे रख दीजिए। और साथ ही यह स्टाइलिश एंड ड्यूरेबल है। जहां तक कॉन्स की बात है, यह थोड़ा कॉस्टली है। जैसा कि मैंने कहा कि बहुत सारे ऑप्शंस अवेलेबल नहीं है बाजार में। दोस्तों, अगर आपको ये लगता है कि इस मिनी वॉशिंग मशीन की जो कैपेसिटी है 3 kg वो सफिशिएंट नहीं है, तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा इसके अल्टरनेटिव। इसके अल्टरनेटिव्स आते हैं DMR ब्रांड से एंड ओनिडा ब्रांड से। तो DMR ब्रांड का 4.5 kg मिनी वॉशिंग मशीन अवेलेबल है मार्केट में, जिसकी कीमत अभी है 4500 रुपीज। अगर आपको लगता है कि 4.5 kg का भी कैपेसिटी सफिशिएंट नहीं है और आपको चाहिए एक ब्रांडेड ऑप्शन, आप इन लोकल ब्रांड्स के प्रोडक्ट नहीं लेना चाहते हैं, आप चाहते हैं एक ब्रांडेड ऑप्शन, तो एक ही ब्रांडेड प्रोडक्ट अवेलेबल है जो कि है ओनिडा ब्रांड का ओनिडा लिलीपुट वॉशर, जिसकी कैपेसिटी है 6.5 kg और उसका प्राइस है 5500 रुपीज अभी। तो दोस्तों, अगर यह प्रेजेंटेशन पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, इस पर कमेंट कीजिए, इसे आप अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम।